हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पिक्चर टाइम्स लिखा है। ये एक बड़ा सा गुब्बारा है और यहाँ पे देखिए हवा भराया जा रहा है इसमें। और यहाँ पे अंदर में यहाँ पे फिल्म दिखाया जाएगा। देखिए एसी भी लगा हुआ है, यहाँ पे 2 से 8 एसी लगा हुआ है। और ये देखिए अंदर में काफ़ी अच्छा है व्यू। और ये देखिए यहाँ पे चेयर वेयर लगा हुआ है बैठने के लिए, सबके लिए काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे हॉल में यहाँ पे है फिल्म दिखाया जाएगा। ये स्क्रीन है, यहाँ पे लगेगा, यहाँ पे फिल्म दिखाया जाएगा। और दिखा रहा हूँ आपको, यहाँ पे एंट्रेंस होगा और यहाँ पे बोल रहे बाहुबली 2 दिखाया जाएगा फिल्म। और यहाँ पे देखिए बड़ा सा पिक्चर टाइम्स लिखा है, काफ़ी अच्छा है देखने में, तो काफ़ी अच्छा दिख रहा है। यहाँ पे इसमें हवा भराया जा रहा है लगातार। लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि अगर लाइट चला गया तो ये हवा भरना कहीं बंद हो गया तो ये गुब्बारा कहीं पचक गया और सब आदमियों के ऊपर गिर गया तो बैंड बच जाएगा। ये देखिए यहाँ पर हवा भराया जा रहा है, काफ़ी अच्छा है। और ये देखिए यहाँ पर भी लिख दिया इन लोग ने पिक्चर टाइम्स बोल के। सॉरी, यहाँ पे तो इन लोग इंग्लिश में लिखा है पिक्चर टाइम्स। हाँ, काफ़ी अच्छा है। बहुत जन आएंगे यहाँ पे फिल्म देखने के लिए। इसलिए नहीं कि यहाँ पे बाहुबली 2 दिखाया जाएगा, इसलिए कि इन्हें एक बड़ा सा गुब्बारा वाला घर में फिल्म दिखाने वाले हैं। तो काफ़ी अच्छा है। तो हमारे यहाँ पे लगा है, तो मैं तो सोच रहा हूँ जाऊँगा इसमें देखने के लिए। काफ़ी अच्छा बड़ा सा गुब्बारा लगा हुआ है, तो आप लोग भी आइएगा देखने के लिए। हमारे यहाँ पे बिरजान नगर में लगा हुआ है, काफ़ी अच्छा है। और इसके बारे में और डिटेल्स बताऊँगा आपको। ये देखिए यहाँ पे, अरे देखिए यहाँ मेरा एक दोस्त भी खड़ा हुआ है, हाई बॉल पे। हाँ, ये देखिए हम लोग आए हैं यहाँ पे सब लोग देखने के लिए। काफ़ी अच्छा लगा हुआ है और 2 एसी लगा दिया है मेरे लिए तो ठीक ही है। देखिए यहाँ पे चेयर लगा है और चेयर लगा दिया है सबको बैठने उठने के लिए। पता नहीं, आज ही सुबह को मैं देखा तो मैं आया हूँ यहाँ पे, थोड़ा शूट कर दे रहा हूँ। ये देखिए यहाँ चेयर और लगा है, अच्छा है। और वैसे एक बार में ज़्यादा जन यहाँ पे नहीं हो पाएंगे, अटैच नहीं हो पाएंगे, लेकिन इन लोग फिर भी कुछ ना कुछ व्यवस्था तो करेंगे। और एसी उसी लगा हुआ, यानी कि आपको तकलीफ़ नहीं होगा यहाँ पे बैठ के करने का, फिल्म देखने का प्रॉब्लम नहीं होगा। ओके, ठीक है दोस्तों, मैं फ़िल्म देखने के बाद आपको बताऊँगा कि मुझे कैसा एक्सपीरियंस था इसमें। तो अभी के लिए, वीडियो के लिए मैं बस इतना ही करता हूँ, बाकी मैं आपको बाद में बताऊँगा फ़िल्म देखने के बाद। ओके, बाय।